ولقد أرسل يأتي بآية بإذن الله لكل أجل كتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ دروس سیرت کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا تھا، اس کی پانچویں کڑی سننے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، اکٹھا ہوئے ہیں. اور آج کے درس میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی جو زندگی ہے، اس زندگی کے حوالے سے تین اہم باتیں انشاءاللہ تعالیٰ سنیں گے. سب سے پہلی بات، کل ہم نے روشنی ڈالی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکپن پر، آپ کا سفر تجارت پہ جانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بکریاں چرانا، اس موضوع پر ہم نے گفتگو کی تھی. بعد کی زندگی کے جو اہم واقعات ہیں، اس میں سے ایک اہم واقعہ انجمن حلف الفضول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرکت اور آپ کی حصہ داری. یہ انجمن حلف الفضول کیا ہے؟ ہوا یہ کہ مکے میں بد امنی عام ہو گئی، فساد عام ہو گیا، راہ چلتے مسافر لوٹ لیے جاتے تھے، چوریاں ہونے لگیں، اور جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ سرزمین مکہ سرزمین حرم ہے، اور اس کی حرمت کا پاسو لحاظ مکے کے کافر کافر رہنے کے باوجود مکے کی حرمت کا کافی پاسو لحاظ کرتے تھے. لہذا جب مکے میں بدامنی عام ہو گئی، فساد پھیل گیا، تو مکے کے کچھ سنجیدہ لوگوں نے آپس میں مل کر یہ طے کیا کہ چلو ایک تنظیم قائم کرتے ہیں، ایک کمیٹی بناتے ہیں، اور اس کمیٹی کا کام ہی یہی ہوگا کہ مکے کو پرامن بنائیں. یہاں جو چوری کے واقعات، لوٹ کے واقعات ہو رہے ہیں، ان کا تدارک کریں اور مکے کے ماحول کو امن والا ماحول بنائیں. اور یہ کمیٹی جو قائم ہوئی اس مقصد کے لیے، اس کو نام دیا گیا حلف الفضول. جب یہ کمیٹی بنی اور یہ تنظیم قائم ہوئی، تو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کمیٹی کے رکن رکین بن گئے. آپ نے بھی آگے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا، اور مکے کے ماحول سے فساد کو ختم کرنے اور مکے میں امن لانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنا کردار ادا کیا اور اپنا رول ادا کیا. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ سبق ملتا ہے ہمیں اور آپ کو، ایک سبق ملتا ہے. وہ سبق یہ ہے، انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے مذہب سے ہٹ کر، دین اور مذہب سے ہٹ کر، انسانیت کی اور انسانوں کی بھلائی کے لیے، جرائم کو کم کرنے کے لیے، معاشرے میں امن لانے کے لیے جو کوششیں ہوتی ہیں، ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ ان کوششوں کی نہ صرف حوصلہ افزائی کرے بلکہ جرائم کو مٹانے اور معاشرے کو پر امن بنانے میں وہ اپنا رول بھی ادا کرے. دیکھے کہ میں کیا حصہ اس میں اپنا ادا کر سکتا ہوں. اور جرائم کی روک تھام، ظلم کی روک تھام، اس سلسلے میں اگر کافر غیر مسلم سے بھی تعاون کرنا پڑے، لینا پڑے، دینا پڑے، شریعت کہتی ہے اس کا بھی تمہیں پرمیشن ہے. اور اس کا ثبوت یہ ہے، یہ جو انجمن حلف الفضول تھی نبوت سے پہلے کا واقعہ ہے. لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے، حدیثوں میں یہ بات وارد ہے، نبی بننے کے بعد، نبوت کا تاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ رکھے جانے کے بعد بھی پیارے نبی اس واقعے کو یاد کرتے تھے، یاد کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ نبوت سے قبل
वो जो अंजुमन हिल्फुल फजूल कायम हुई थी और उसमें मैंने उसकी जो मेंबरशिप इख्तियार की थी, इस पर मुझे बहुत खुशी है। और प्यारे नबी ने नबी बनने के बाद कहा था, अगर आज भी, ये देखो असल दलील, अगर आज भी उन जैसे मकासिद के लिए कोई कमेटी कायम होती है तो मैं आज भी उसमें शरीक होना चाहूंगा। सुभान अल्लाह, उन जैसे मकासिद के लिए नबी होते हुए फरमा रहे हैं, पैगंबर होते हुए फरमा रहे हैं कि हिल्फुल फजूल जो नबूवत से पहले कायम हुई थी और उसमें मैंने अपना रोल अदा किया था, आज भी अगर वो इसी कोई कमेटी जुल्म को खत्म करने वाली, मजलूम को हक दिलाने वाली, जराइम को रोकने वाली, अमन को फैलाने वाली कोई कमेटी कायम होती है तो मैं आज भी उसमें अपना रोल अदा करना चाहूंगा। तो ये बहुत बड़ी बात है जो कबल अज नबूवत की जिंदगी। और यहां नोट करने की जो बात है, नबूवत से पहले की 40 साल जिंदगी में मक्के के माहौल में, अरब के माहौल में जितने गलत काम होते थे, आप देखेंगे कभी किसी गलत काम में प्यारे नबी की हिस्सेदारी नहीं थी, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि आपको अल्लाह ने बचपन ही से मासूम रखा था, बचाए रखा था। लेकिन जब वही लोग एक अच्छा काम करने के लिए उठे तो प्यारे नबी ने आगे बढ़कर साथ लिया, ताउन दिया और ताउन लिया। और हजरात, नबूवत से पहले की जिंदगी का एक अहम वाकया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह और आपकी शादी जो उम्मुल मोमिनीन खदीजा रजी अल्लाह अन्हा से हुई थी। खदीजा रजी अल्लाह अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह इस पस मंजर में हुआ कि खदीजा रजी अल्लाह अन्हा मक्के की बड़ी शरीफ खातून थी, मालदार खातून थी, लोग उनका माल लेकर जाते थे, बिजनेस करते थे और जो फायदा आता था हजरत खदीजा उसमें लोगों को दिया करती थी। प्यारे नबी भी चूंकि नबूवत से पहले आपको बिजनेस से, तिजारत से लगाव था, प्यारे नबी ने हजरत खदीजा का माल लिया और हजरत खदीजा का एक गुलाम मैसरा के साथ तिजारती सफर आपने किए। खदीजा रजी अल्लाह अन्हा ने देखा कि बहुत सारे लोग उनका माल लेकर गए, तिजारत किए, लेकिन जो बरकत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमाई में उन्हें नजर आई वो बरकत किसी और की कमाई में उन्हें नजर नहीं आई। बहुत मुतासिर हुई प्यारे नबी के अखलाक से। और मैसरा जो उनका गुलाम था, मैसरा ने भी सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अखलाक देखे थे हजरत खदीजा रजी अल्लाह से वो सब बयान किए। खदीजा रजी अल्लाह बहुत मुतासिर हुई और मुतासिर होकर खुद उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम दिया, पैगाम भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पैगाम को कबूल किया। और इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ। हज़रत खदीजा उम्मुल मोमिनीन बन गई रज़ी अल्लाह अन्हा वर्दाहा। यहाँ एक बात मालूम होती है, वो क्या बात? खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आगे बढ़कर पेशकश की, रिश्ता अपना पेश किया। पता चला लड़की वाले आगे बढ़कर पेशकश कर सकते हैं। हमारे समाज, हमारी सोसाइटी में एक तस्वूर है कि लड़की वाले बढ़कर रिश्ता पेश नहीं करना, लड़के वाले ही आगे बढ़ के आना, लड़की वाले खामोश रहेंगे। लड़की वाले अगर बढ़कर रिश्ता पेश करते हैं तो एक तस्वूर है कि लड़की के अंदर कोई कमजोरी है, इसीलिए ये लोग आगे बढ़कर, ये तस्वूर हमने लोगों के अंदर पाया, गलत तस्वूर है। खदीजा रजी अल्लाह अन्हा ने आगे बढ़कर अपना रिश्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पेश किया। ये पहला निकाह था। और उसके बाद मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदनी जिंदगी में और 10 निकाह हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। इस तरह कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियां थीं। और हम आपको बता दें, ये हमारे नबी की खसूसियतों में से खसूसियत, बाज़ मसले ऐसे हैं कि वो अल्लाह के नबी के साथ ख़ास हैं, वो उम्मत के लिए वो हुक्म नहीं है। इसी को खसाइस रसूल कहा जाता है, खसाइस नबी कहा जाता है, पैगंबर की खसूसियत कहा जाता है, उन्हीं में से ही है। आम उम्मतियों के लिए ज्यादा से ज्यादा 4 शादियों की इजाजत, एक शख्स अपनी ज़ौजियत में बैक वक्त 4 बीवियों को रख सकता है, उससे ज्यादा नहीं। पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत थी कि आप 4 से ज्यादा कर सकते थे। हजरात, मेरे आज के दर्स का तफसीली मौजू, हकीकी मौजू यही है, इस पर मैं रोशनी तफसील से डालना चाहूंगा, क्योंकि इस मौजू को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो 11 शादियां हुई, इस मौजू को लेकर दुश्मनान इस्लाम ने बहुत ज्यादा जहर फैलाया है, बहुत ज्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और आबरू से खिलवाड़ करने की कोशिश की है, नऊज़ बिल्ला, आपकी शख्सियत पर कीचड़ उछाला है। आपको मालूम है 20वीं सदी ईस्वी के आगाज में आर्या समाज के एक गुस्ताख ने किताब लिखी थी इस मौजू को लेकर, और इस मौजू पर उसने जो किताब लिखी, उस किताब का उसने नाम रखा था, अल्लाह माफ करे हम वो नाम अपनी जबान से ले रहे हैं, उसने अपनी किताब का नाम रखा था रंगीला रसूल, नऊज़ बिल्ला। उस गुस्ताख का जवाब दिया था मुनाजिर इस्लाम, शेखुल इस्लाम
मौलाना अबुल वफा सनाउल्ला अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह ने, जिन्हें हिंदुस्तान का इब्ने तैमिया कहा गया। मौलाना सनाउल्ला अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह ने रंगीला रसूल के जवाब में किताब लिखी मुकद्दस रसूल, जिसमें उन्होंने आर्या समाज के उस गुस्ताख ने प्यारे नबी की 11 शादियों को लेकर जो जो एतराज़ात किए थे सबके बड़े इत्मीनान बख्श जवाब मौलाना सनाउल्ला अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह ने दिए। और मैं बड़ी माजरत के साथ आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि इस मौजू पर गुफ्तगू मैं करने जा रहा हूँ, गुफ्तगू नागुजीर है, ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? हमारा न्यू जनरेशन, हमारी नई नस्ल, खुसूसन वो नौजवान जो दावत व तबलीग के मैदान से जुड़े हुए हैं, और वो नौजवान जो स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ रहे हैं, और खुसूसन वो नौजवान जो मिशनरी के कॉलेजेस में पढ़ते हैं, याद रखिए ईसाई मिशनरियाँ अपने मुबल्लिगीन को बाकायदा ट्रेनिंग देती हैं। ईसाई मिशनरियों की ट्रेनिंग है बाकायदा कि जब कभी किसी मुसलमान से बात करने का मौका मिले, वो रिलीजियस पर बात करने के लिए आए, फौरन क्या करो, उनके नबी ने जो 11 शादियां किए हैं वो मौजू वो टॉपिक छेड़ दो, वो मुसलमान डिफेंस में आ जाएगा, डिफेंस पोजीशन में आ जाएगा, तुम पर वो अटैकिंग पोजीशन में नहीं रहेगा। जैसे ही तुम 11 शादियों का मसला छेड़ दोगे, वो दिफा करने बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है। और आज हमारे नौजवान इंटरनेट पर बैठते हैं, हर चीज़ पढ़ लेते हैं। सलफ़ सालीन रहमतुल्लाह अलैह मजमईन ने एक उसूल बताया, बहुत अजीम उसूल, कहा कि मुसलमान हो और बिदाती हो तो उसकी किताबों को ना पढ़ो, उसकी तहरीरों को ना पढ़ो। और आज हमारे नौजवान दुश्मनान इस्लाम जी, जो हासिदीन इस्लाम है, हाकिदीन इस्लाम है, कुफ्फार है, सबकी तहरीरें, सबकी किताबें पढ़ लेते हैं। ठीक है, पढ़ो, पहले अपने पास उतना इल्म है क्या? देखो कि वो जो शुभात पैदा करेगा, जो शुभात उठाएगा, उसका जवाब देने की सकत है, तब पढ़ो। लेकिन हमारे पास कुछ शरीयत का ज्यादा इल्म नहीं, और हम ऐसी तहरीरें पढ़ लेते हैं, और नतीजे में क्या होता है, हमारे न्यू जनरेशन के जहन में प्यारे नबी के ताल्लुक से बहुत सारे शकूक व शुभात, नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह बैठ जाते हैं। सवाल यह है कैसे जवाब दें हम, क्या जवाब दें हम? प्यारे नबी ने जो 11 शादियां की, नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह, ये दुश्मनान इस्लाम कहते हैं कि यह हवस परस्ती थी, नफ्सानी ख्वाहिशात का गलबा था, नऊज़ुबिल्लाह, कैसे जवाब देंगे आप? हजरात, इस सिलसिले में दुश्मनों ने जो भी कहा, जितना भी कहा, सबका एक ही जवाब है, और वो जवाब उम्मुल मोमिनीन खदीजा रजी अल्लाह अन्हा से आपका जो निकाह हुआ, बस उस पर गौर कर लीजिए। प्यारे नबी की पाक दामनी, आपका आला किरदार, आपके आला अखलाक और आपकी बातिन की सफाई वाज़ेह हो जाएगी। वो कैसे? आपको मालूम है माई खदीजा रजी अल्लाह अन्हा जो आपकी पहली बीवी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हम सब जानते हैं खदीजा रजी अल्लाह अन्हा बेवा थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जबकि पहली शादी। जो पैगंबर, जो रसूल अपनी पहली निकाह, पहली शादी के लिए एक बेवा औरत का इंतखाब करे, ऐसे पैगंबर को नऊज़ु बिल्लाह शहवत परस्ती का इल्ज़ाम देना कितना बड़ा इंसाफ का खून है। और दूसरी बात, हम सब जानते हैं खदीजा रजी अल्लाह अन्हा एक तो बेवा थी, दूसरा मसला ये, हम सब जानते हैं कि उम्र में भी काफ़ी फ़र्क था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की थी, और खदीजा रजी अल्लाह अन्हा उम्र में आपसे 15 साल बड़ी थी, वो 40 साल की थी। अल्लाहु अकबर। उमूमन होता यह है कि लड़के की उम्र बड़ी लड़की की कम होती है, यहाँ प्यारे नबी का पहला निकाह जिस बेवा खातून से हो रहा है, वो उम्र में आपसे 15 साल बड़ी हैं। और सबसे अहम बात जो इस मसले में, वो क्या जानते हैं? सबसे अहम बात यह है, और यही असल जवाब है, कि जब तक खदीजा रजी अल्लाह अन्हा जिंदा रही, प्यारे नबी ने कोई दूसरा निकाह, कोई दूसरी शादी नहीं की। और आपको मालूम है कि खदीजा रजी अल्लाह अन्हा का जब इंतकाल हुआ, प्यारे नबी की उम्र क्या थी? निकाह हुआ तो प्यारे नबी 25 साल के थे, और खदीजा रजी अल्लाह अन्हा का जब इंतकाल हुआ तो प्यारे नबी की उम्र थी 53 साल, 50 पर 3 साल। क्या मतलब? पूरी जवानी प्यारे नबी ने एक बेवा औरत के साथ गुजार दी, एक बेवा बीवी के साथ गुजार दी। देखिए सुभान अल्लाह, पूरी जवानी ही तो होती है ख्वाहिशात का मरहला, नफ्स के गलबे का जवानी होती है। जो पैगंबर अपनी पूरी जवानी एक बेवा औरत से निकाह करके गुजार दे, उस पैगंबर को नऊज़ बिल्लाह शहवत परस्ती का इल्जाम देना, यह इंसाफ का कितना बड़ा खून नहीं है? अब सवाल यह पैदा होता है, अगर 50 पर 3 साल तक प्यारे नबी की सिर्फ एक ही बीवी थी, तो बाकी जिंदगी में जो 10 शादियां हुई वो क्यों, और उसका पसे मंजर क्या? हां, यह जानने की बात है।
याद रखिए बाकिया जो 10 शादियां हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़े पाकीज़ा मकासिद के लिए, बड़े आला मकासिद के लिए, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीमाना अखलाक मालूम होते हैं। 3 या 4 अहम मकासिद हैं। 53 साल के बाद जितने जो आपने निकाह किए, शादियां की, उनके पीछे बहुत ही अजीम मकासिद थे। मुझे याद पड़ता है सऊदी अरब में जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में जब मैं पढ़ रहा था, एक किताब मैंने पढ़ी थी जो वजारत शून अल इस्लामिया से छपी थी। उस किताब में एक डिबेट हुआ था, डिबेट की तफसीलात थी, मुनाजरा हुआ था मुसलमानों और क्रिश्चियनों के दरमियान, और डिबेट का टॉपिक यही था प्यारे नबी की 11 शादियां। और उस डिबेट और उस मुनाजरे का रिजल्ट यह निकला था कि डिबेट और मुनाजरे के बाद जो क्रिश्चियन मुनाजिर थे वो मुसलमान हो गए थे, प्यारे नबी के आला अखलाक के कायल हो गए थे। क्योंकि जो शख्स इंसाफ के साथ देखेगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन 11 शादियों में कहीं भी नाऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नाऊज़ु बिल्लाह वो शहवत की बात, ख्वाहिशात की बात कहीं नजर नहीं आएगी। आइए देखते हैं क्या मकासिद थे, क्या असबाब थे, क्या रीजन थे कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने निकाह किए। सबसे पहला सबब, आपने बाज खवातीन से निकाह किया इस मकसद के खातिर कि वो ऐसी खवातीन थीं जो इस्लाम लाईं और इस्लाम लाकर उन्होंने दीन के लिए, अल्लाह के लिए बड़ी कुर्बानियां दी और कुर्बानियां देने के बाद बेवा हो गईं, उनके शोहर इंतकाल कर गए, बेसहारा हो गईं, अकेली हो गईं, और उनमें से बास के पास नन्हे नन्हे छोटे छोटे बच्चे, परेशान हो गईं। प्यारे नबी ने उन बेसहारा बेवाओं को सहारा देने के लिए और इस्लाम के लिए उन्होंने जो कुर्बानियां दी दुनिया में, उसके एक बदले के तौर पर उनसे निकाह किया ताकि उन्हें उम्मुल मोमिनीन होने का शरफ हासिल हो कि ये वो खातून है जो कियामत तक आने वाले मुसलमानों की माँ है। कियामत तक आने वाले मुसलमान उस खातून की कुर्बानियों का सिला इस हैसियत से दे कि उस खातून का जब भी नाम ले तो पहले उम्मुल मोमिनीन कहें, उसके बाद उसका नाम लें कुर्बानियों का बदला देने के लिए। इसको आप समझ सकते हैं, 2 मिसालें मैं आपके सामने देता हूं। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वाना, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ौजा हैं उम्मुल मोमिनीन रजी अल्लाह वाना, उम्मे हबीबा से आपका निकाह हुआ। देखो कि उम्मे हबीबा से आपका जो निकाह हुआ किस पस मंजर में हुआ और किन हालात में हुआ। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वाना एक तो इस्लाम लाई, इस्लाम लाने के बाद अपने शोहर उबैदुल्ला बिन जहश के साथ मक्का छोड़कर उन्होंने हबशा हिजरत की। जो मुहाजरीन मक्के में सताए गए और सताए जाने की वजह से मक्का छोड़कर उन्होंने हबशा हिजरत की, उसमें उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ने अपने शोहर उबैदुल्ला बिन जहश के साथ गई थी। बहुत बड़ी कुर्बानी। लेकिन वहां जाने के बाद, हिजरत करने के बाद हुआ ये कि उनके जो शोहर उबैदुल्ला बिन जहश थे, नऊज बिल्ला, वो मुर्तद हो गए, क्रिश्चन बन गए, क्रिश्चन बन गए। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वन्हा ने बहुत समझाया अपने शोहर को, और जिस दिन वो क्रिश्चियन हुआ उबैदुल्ला बिन जहश, उससे पहली रात उम्मे हबीबा ने ख्वाब भी देखा जिसमें उन्होंने अपने शोहर उबैदुल्ला बिन जहश को निहायत खतरनाक चेहरे में, काले चेहरे में, सियाह चेहरे में देखा था, और सुबह उस ख्वाब का हवाला देकर भी समझाया कि अल्लाह से डरो, मैंने आज की रात तुम्हारे सिलसिले में ऐसा ख्वाब देखा है, मुर्तद ना होना। पर वो शख्स माना नहीं, मुर्तद हो गया। सोचो कितनी बड़ी बात है, एक खातून इस्लाम लाती है और अल्लाह की रजा की खातिर इतनी बड़ी कुर्बानी देती है, मक्का छोड़कर एक अजनबी मुकाम पे जाती है और उस अजनबी मुकाम पे शोहर इतना बड़ा धोखा करता है, क्रिश्चियन बन जाता है, अकेली हो गई, तने तनाह हो गई। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी कुर्बानियों को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी उम्मुल मोमिनीन बनाने का फैसला किया और निकाह ऐसे हुआ कि उम्मे हबीबा वहीं थी हबशा में थी, और नजाशी जो मुसलमान हो गए थे हबशा के बादशाह, उन्होंने निकाह की सारी कार्रवाई अंजाम दी और शरहबील बिन हसन आके रजी अल्लाह अन्हु के साथ उम्मे हबीबा को प्यारे नबी की खिदमत में भेजा था। और यही आप देखिए उम्मे सलमा रजी अल्लाह, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा, उनका जो निकाह प्यारे नबी के साथ हुआ वो भी यही पस मंजर, उनकी कुर्बानियां। उम्मे सलमा के पहले शोहर अबू सलमा, अब बड़ा मशहूर वाकया आप जानते, अबू सलमा अपनी बीवी उम्मे सलमा और अपने बच्चे के साथ हिजरत करने के लिए मक्का से निकले, मदीना जा रहे थे। रास्ते में उनके ससुराली लोग आ गए, उन्होंने कहा अबू सलमा मदीना जाना है तुमको, तुम जा सकते हो, हमारी बच्ची को और हमारी लड़की को नहीं ले जा सकते। अबू सलमा के ससुराल वालों ने उम्मे सलमा को रोक लिया, उम्मे सलमा के बच्चे को रोक लिया, और अबू सलमा तने तन्हा अकेले अल्लाह के रास्ते में अपनी बीवी को, अपने बच्चे को छोड़कर मदीना चले गए। इधर उम्मे सलमा जो वो भी मुसलमान थी, मोमिन थी, हिजरत के लिए बेताब थी, शोहर की जुदाई पर बड़ी गमजदा थी और हर दिन रोया करती थी,
बिलाखिर चंद महीनों बाद उनके खानदान वालों को रहम आ गया, उन्होंने इजाजत दे दी, उम्मे सलमा को हिजरत की। उम्मे सलमा अपने बच्चे को लेकर हिजरत करके मदीना आई, अपने शोहर अबू सलमा से मिल गई। एक जख्म मिला था, शोहर से जुदा हुई थी, हिजरत से रोक दी गई थी। अल्लाह का करम हुआ कि हिजरत की इजाजत किसी तरह से उन लोगों ने दे दी और आके शोहर से मिल गई। और अभी शोहर से मिल के थोड़ी ही मुद्दत गुजरी थी कि शोहर अबू सलमा का इंतकाल हो गया। देखो, इस्लाम के लिए कुर्बानी देने के बाद ये खातून बेसहारा हो गई और छोटे छोटे बच्चे उनकी गोद में। प्यारे नबी सल्लल्लाहु वसल्लम अली ने उनकी कुर्बानियों को देखकर आपने फैसला किया कि उन्हें अपने निकाह में लेना है। प्यारे नबी ने अबू सलमा के इंतकाल के बाद उनको वसीयत की थी कि अबू उम्मे सलमा ये दुआ पढ़ती रहो, अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती वाखलिफ ली खैरम मिन्हा, परवरदिगारा ये जो मुसीबत मेरे शोहर के वफात की शक्ल में आई है, इस मुसीबत को मेरे लिए बाइस अजर व सवाब बना और अबू सलमा से बेहतर शोहर अता फरमा, उससे बेहतर जानशीन अता फरमा। उम्मे सलमा कहती हैं, मैं ये दुआ जब पढ़ती थी मैं सोचती थी अबू सलमा से बेहतर शोहर, अबू सलमा से बेहतर जानशीन, मेरी नजर में अबू सलमा से बेहतर शोहर कोई नहीं हो सकता था। अबू सलमा उतने अच्छे शोहर थे, क्योंकि उम्मे सलमा के ख्वाबो ख्याल में भी यह बात नहीं थी कि प्यारे नबी की बीवी बनने का शरफ उन्हें हासिल हो, सोचा भी नहीं था उन्होंने कभी। और जब प्यारे नबी ने उन्हें पैगाम भेजा, उन्हें अपने निकाह में लिया, बहुत बड़ी सआदत मंदी उन्होंने उसको समझा। तो देखिए, इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शादियां की उसके पीछे एक रीजन ये था, कुछ खवातीन जिन्होंने इस्लाम के लिए कुर्बानियां दिया, कुर्बानियां देने के बाद तन्हा हो गईं, बेवा हो गईं, प्यारे नबी ने उन्हें और उनके मासूम बच्चों को सहारा देने के लिए प्यारे नबी ने उन्हें अपनाया बीवी के तौर पर, ताकि दुनिया में उनकी कुर्बानियों का बदला उन्हें शक्ल में दिया जाए कि क़ियामत तक आने वाले मुसलमान उन्हें उम्मुल मोमिनीन कह के पुकारे। और हजरात, दूसरा सबक, दूसरा रीजन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादियां की, उसके पीछे एक हिकमत और एक फलसफा यह भी था कि आपने बाद शादियां इसलिए की कि उन शादियों के जरिए से दुश्मन की दुश्मनी को कमजोर करना मकसद था। दुश्मन की दुश्मनी को कमजोर करने की एक पॉलिसी थी वो, क्योंकि अरबों की आदत थी, अरब के लोग अपने दामाद के खिलाफ साजिश करने को आयब समझते थे, दामाद के खिलाफ खुल्लम खुल्ला लड़ने को आयब समझते थे अरब के लोग। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हिकमत को पसे पेशे नजर रखते हुए बास खवातीन से निकाह किया, इसलिए कि उनका बाप जो था वो अल्लाह के नबी का जानी दुश्मन था। प्यारे नबी ने उनसे निकाह किया ताकि उस निकाह के जरिए से उन दुश्मनों की दुश्मनी को तोड़ा जाए, कमजोर किया जाए। चुनांचे आप देखिए, उम्महातुल मोमिनीन से में से तीन उम्महातुल मोमिनीन ऐसी हैं जो प्यारे नबी के तीन बड़े दुश्मनों की बेटियां हैं। तीन उम्महातुल मोमिनीन ऐसी हैं जो प्यारे नबी के तीन बड़े दुश्मनों की बेटियां हैं। कौन? सबसे पहली तो खुद उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वन्हा। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वन्हा ये अबू सुफियान की बेटी थी रजी अल्लाह वन। अबू सुफियान अल्हम्दुलिल्लाह फतह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए, लेकिन फतह मक्का से पहले वो प्यारे नबी के बहुत बड़े मुखालिफ थे, बहुत बड़े दुश्मन थे। उहद की जंग मुशरिकीन उन्हीं की कमांडिंग में लड़े थे। तो उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा ये अबू सुफियान की बेटी थी। अच्छा, सफिया रजी अल्लाह अन्हा आपकी एक बीवी, सफिया रजी अल्लाह अन्हा ये आपकी एक और बड़े जानी दुश्मन जो यहूदी था हुयई बिन अख्तब उसकी बेटी थी, हुयई बिन अख्तब। इसी तरह आपकी एक तीसरी बीवी उम्मुल मोमिनीन जुवैरिया रजी अल्लाह अन्हा, जुवैरिया जो है आपकी एक और दुश्मन जो बनुल मुस्तलिक का सरदार था, हारिस उसका नाम था, कबीले बनुल मुस्तलिक का सरदार हारिस उसका नाम था, जो प्यारे नबी का बहुत बड़ा दुश्मन था, उसकी बेटी थी। प्यारे नबी ने अपने तीन बड़े दुश्मनों की बेटियों को अपने निकाह में ले लिया। अब उनकी बेटियां जैसे ही प्यारे नबी की बीवियां बन गईं, अब उसके बाद उन्हें शर्म आती थी प्यारे नबी के खिलाफ कुछ करते हुए, कुछ सोचते हुए। उस जब से तीन उम्मातुल मोमिनीन का निकाह, उनकी तीनों बेटियों का निकाह प्यारे नबी के साथ हो गया, उनकी दुश्मनी वहीं कमजोर पड़ गई। बल्कि हदीस से तो पता चलता है कि निकाह होने के बाद उनमें से बाज दुश्मने रसूल होते हुए भी, दुश्मने रसूल होते हुए भी प्यारे नबी के घर को आते थे, प्यारे नबी के घर आने पे मजबूर थे। वो दुश्मन है पर दामाद है, बेटी उनके निकाह में है, प्यारे नबी के घर आने पे मजबूर होते थे। बहुत मशहूर वाकया है कि अबू सुफियान रजी अल्लाह वान जब अभी वो मुसलमान नहीं हुए थे, उस वक्त अपनी बेटी उम्मे हबीबा के घर गए, जो कि उम्मुल मोमिनीन है, प्यारे नबी के घर गए, कमरे में दाखिल हुए, हुजरे में दाखिल हुए और प्यारे नबी के बिस्तर पे बैठना चाहा अबू सुफियान ने, तो उनकी बेटी उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वन्हा आगे बढ़ी और बिस्तर को लपेट लिया, समेट लिया, फौरन हटा दिया
अब वो सुफियान देखते रह गए, तकते रह गए। अब वो सुफियान ने कहा, बेटा समझ में नहीं आ रहा है, तुमने इस बिस्तर को जो इस तेजी से जो हटाया, क्या सबब है? इस बिस्तर को मेरे लायक नहीं समझा है या मुझे इस बिस्तर के लायक नहीं समझा है? उम्मे हबीबा ने फौरन कहा, अब्बा जान आप मेरे बाप हैं सही, पर ये अल्लाह के नबी का बिस्तर है, आप अल्लाह के नबी के दुश्मन रहते हुए अल्लाह के नबी के बिस्तर पर नहीं बैठ सकते आप। अबू सुफियान हैरान रह गए, कहने लगे, लकद असाबा की बादी शर्रुनिया बिनती, जिसे हम उर्दू जबान कहा कि बहुत बदल गई हो बेटी, बहुत बदल गई हो। इतना कह के खामोश रह गया अबू सुफियान। सोचो कितनी बड़ी बात है, दुश्मन रहते हुए, मुखालिफ रहते हुए नबी के घर आने पर मजबूर है। क्यों? ये प्यारे नबी की वो हकीमाना तदबीर, दुश्मन की दुश्मनी को कमजोर करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बेटियों को अपने निकाह में लिया। तीसरी हिकमत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो निकाह करते थे, उस निकाह के पीछे दावतों तबलीग की मसलहत भी पोशीदा होती थी कि इस नेक निकाह से अगर फला खातून से मैं निकाह करूं, इस निकाह के नतीजे में कई लोग मुसलमान हो सकते हैं, इस्लाम में आ सकते हैं, उनका कबीला मुसलमान हो सकता है। चुनांचे आप देखिए उम्मुल मोमिनीन जुवैरिया रजी अल्लाह वन्हा से आपका जो निकाह हुआ, सुभान अल्लाह, क्या खैर बरकत वाला निकाह, किस पसे मंजर में। उसके पीछे ये बहुत बड़ी दावती मसलियत और दावती मकसद भी था। किन हालात में हुआ था ये निकाह? बनुल मुस्तलिक की थी, बनुल मुस्तलिक के सरदार की बेटी थी जुवैरिया रजी अल्लाह वन्हा। बनुल मुस्तलिक से मुसलमानों की जंग हुई, कबीले बनुल मुस्तलिक के लोग हार गए और मुसलमान बनुल मुस्तलिक के बहुत सारे मर्दों औरतों को कैद करके लाए। सारा कबीला, कबीले के बड़े बड़े लोग मुसलमानों की गिरफ्त में और मुसलमानों की कैद में हैं, और बनुल मुस्तलिक के कैदी सब मुसलमान अल्लाह के नबी ने सहाबा में बांट दिए, और उन्हीं कैदियों में बनुल मुस्तलिक के सरदार की बेटी जुवैरिया भी थी। और जब कैदी बांटे गए, तकसीम हुए, तो जुवैरिया रदी अल्लाह वाना, जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुई थी, रदी अल्लाह वाना, वो एक सहाबी के हिस्से में चली गई। वो सरदार की बेटी थी, शहजादी की तरह थी, उन्होंने अपने आप को गुलामी में पाया, एक लौंडी की हैसियत में पाया। तो जिस सहाबी के हिस्से में वो आई थी, उन्होंने उन सहाबी से रिक्वेस्ट की, दरख्वास्त की, कहा कि उस जमाने में एक रिवाज था, उसे मुकातबा कहा जाता था, कि गुलाम और आका में कॉम्प्रोमाइज होता था, मैं आपको इतना पैसा दे दूंगा, आप मुझे आजाद कर देना। वो जिस दिन वो उतनी रकम दे देता, वो आजाद कर देता। जुवैरिया रजी अल्लाह वन्हा ने वो जिन सहाबी के कैद में थी, उनसे वो कॉम्प्रोमाइज कर लिया, मैं आपको इतनी रकम दे दूंगी, आप मुझे आजाद कर देना। सहाबी ने कहा ठीक है, अब वो रकम उसका इंतजाम करना है, पैसे का इंतजाम करना है। सीधे जुवैरिया रजी अल्लाह ने कहा गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गई और आपसे अर्ज किया कि अल्लाह के नबी, आप देख रहे हैं मैं एक सरदार की बेटी हूं और कैसी जिल्लत में मैं मुब्तला हूं कि अब मैं लौंडी बन चुकी हूं। आपका बड़ा एहसान होगा अगर आप मुझे इतना पैसा दे देते हैं कि मैं गुलामी से आजाद हो जाऊं। प्यारे नबी से दरख्वास्त की, प्यारे नबी ने उनसे कहा कि जुवैरिया देखो, चाहो तो मैं तुम्हें वो पैसा दे दूंगा, जाओ आजाद हो जाओ, आजाद होकर अपने घर चले जाओ। सेकेंड चॉइस ये है कि मैं खुद तुम्हें आजाद करता हूं, और मैं खुद तुम्हें आजाद करके मैं तुम्हें उम्मुल मोमिनीन होने का शरफ अता करता हूं। जुवैरिया ने कहा अगर आप मुझे अपने निकाह में लेते हैं तो मेरे लिए इससे बड़ी सआदतमंदी की बात कोई नहीं, जो दूसरा मशवरा वो मुझे मंजूर है, आप खुद मुझे आजाद कीजिए, उम्मुल मोमिनीन बना लीजिए। इस तरह जुवैरिया रजी अल्लाह ना अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हुई, प्यारे नबी ने उन्हें आजाद किया और उनसे निकाह किया, उम्मुल मोमिनीन बना लिया। प्यारे नबी की निगाहें बहुत दूर तक देख रही थी, बहुत दूर तक। क्या हुआ रिजल्ट, नतीजा क्या हुआ? जैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह और जुवैरिया का निकाह प्यारे नबी से हुआ, और पूरे मदीने में खबर फैली कि जुवैरिया अब उम्मुल मोमिनीन बन गई हैं, मदीने के सारे सहाबा ने अपने अपने, मैं बताया कि बनुल मुस्तलिक के लोग सारे कैद थे सहाबा के पास, जुवैरिया के कबीले के लोग कैद थे सहाबा के पास। जैसे ही निकाह हुआ, सारे सहाबा ने अपने अपने कैदियों को यह कह के आजाद कर दिया, असहार और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा कि जुवैरिया अब उम्मुल मोमिनीन बन गई, इसका मतलब बनुल मुस्तलिक का कबीला नबी का ससुराली कबीला बन गया, हम नबी के ससुराल के लोगों को गुलाम बना के नहीं रख सकते। सारे सहाबा ने अपने अपने कैदियों को आजाद कर दिया, बनुल मुस्तलिक के सारे कैदी गुलामी से आजाद हो गए, और गुलामी से आजाद हुए तो सहाबा के और नबी के अखलाक से वो कबीले के लोग इतना मुतासिर हुए कि वो न सिर्फ ये कि इंसानों की गुलामी से आजाद हुए, गैरुल्लाह की गुलामी से भी आजाद हो गए, सब के सब मुसलमान हो गए।
سب کے سب مسلمان ہو گئے. خود مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے جویریہ سے بڑھ کر کسی خاتون کو اپنے قبیلے کے حق میں باعث سے خیر و برکت نہیں پایا. یہ کتنی خیر و برکت والی خاتون تھیں کہ اس ایک خاتون کی وجہ سے ان کے پورے قبیلے کو ایک تو غلامی سے نجات ملی اور دوسرے پورے قبیلے کو ہدایت ملی کہ پورا قبیلہ مشرف و اسلام ہوا. پیارے نبی کی نگاہیں اتنی دور تک دیکھ رہی تھیں. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوتی مصلحت کے پیش نظر, تبلیغ کی مصلحت کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض نکاح کیے. اور اسی طرح سے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض شادیاں اس لیے کی کہ ان شادیوں سے کوئی بہت ہی اہم شرعی حکم بتانا مقصد تھا, شریعت کا کوئی بہت ہی اہم مسئلہ بتانا مقصد تھا, اور وہ آپ زبان سے کہنے کے بجائے پریکٹیکل لائف سے وہ میسج دینا چاہ رہے تھے آپ. وہ کیا ہے؟ آپ دیکھیے ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے آپ کا جو نکاح ہوا, زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے آپ کا جو نکاح ہوا اس کے پیچھے یہی فلسفہ تھا کہ آپ اس نکاح کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اور ساری انسانیت کو ایک بہت بڑا مسئلہ, بہت بڑا شرعی حکم اور ایک بہت بڑا میسج دینا چاہ رہا تھا. وہ کیا مسئلہ ہے؟ عرب کے لوگوں کی عادت تھی وہ دوسروں کے بچوں کو لے کر پالتے تھے, جیسے آج بھی پالتے ہیں, کسی کو اولاد نہیں ہوئی دوسروں کے بچوں کو لے کے پال لیتے ہیں. اچھی بات, شریعت پالنے سے نہیں روکتی. کسی کو صرف بیٹے ہیں وہ بیٹی کی خواہش رکھتا ہے, بیٹی نہیں ہوئی کسی کی لڑکی کو لے کے پال لیتے ہیں. کسی کو صرف بیٹیاں ہیں اور لڑکے کی خواہش ہے, لڑکے کی ولادت نہیں ہوئی کسی کے لڑکے کو لے کے پال لیا. عرب کے لوگ یہ کرتے تھے کہ لے پالک جو ہوتا تھا, لے پالک جس بچے کو لے کر پال لیا جاتا اسے لے پالک کہتے ہیں, عربی زبان میں اسے متبنا کہتے ہیں. لے پالک کو عرب کے لوگ حقیقی بیٹے کی طرح سے حقیقی بیٹے کا حکم دیتے تھے شریع. اور اسی لیے شروع میں آپ جاتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ, ان کو آپ نے اپنا لے پالک بیٹا بنا لیا تھا, زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ. اور اسی لیے شروع میں زید بن حارثہ کو صحابہ بھی کیا کہتے تھے؟ زید بن محمد کہتے تھے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے زید, حالانکہ وہ پیارے نبی کے بیٹے نہیں, پیارے نبی نے لے کے پالا, حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے غلام تھے, حضرت خدیجہ نے گفٹ کیا تھا پیارے نبی کو زید بن حارثہ. عرب کی اس روایت کے مطابق زید بن محمد کہلاتے تھے وہ. شریعت کا حکم یہ, سورہ احزاب میں یہ احکامات موجود ہیں کہ آپ دوسروں کے بچوں کو لے کر پال تو سکتے ہیں لیکن اسے حقیقی اولاد کا حکم نہیں دے سکتے. لے کر پالو لیکن جب بھی اس کا باپ کون ہے اس کے حقیقی باپ ہی کا نام لکھنا, باپ کی جگہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے آپ. ہاں سرپرست کے طور پر لکھ سکتے ہیں آپ, کون سرپرست ہے میں ہوں لکھ سکتے ہیں, لیکن زید کو آپ نے لے کے اگر پالا ہے, اگر اس کے باپ کا نام بکر تھا وہ ہمیشہ زید بن بکر ہی کہلائے گا. آپ عمر ہیں اور آپ نے لے کے پالا ہے, آپ اسے کبھی زید بن عمر نہیں لکھ سکتے. لے پالک عرب کے لوگ چونکہ لے پالک کو حقیقی اولاد سمجھتے تھے تو لہٰذا لے پالک کی اگر شادی ہو جائے تو اس کی بیوی کو حقیقی بہو سمجھتے تھے عرب کے لوگ, اور یہ سمجھتے تھے کہ وہ چونکہ بہو ہے اس لیے اس سے نکاح ناجائز ہے. عرب کے لوگ لے پالک کی بیوی سے نکاح کرنے کو بڑی مایوب بات سمجھتے تھے, اور شریعت کا قانون ہے لے پالک کبھی حقیقی اولاد نہیں ہو سکتا تو لہٰذا اس کی بیوی کبھی بہو نہیں ہو سکتی. لہٰذا اگر لے پالک ہم نے جس بچے کو لے کے پالا تھا وہ کل اگر اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے ہم اس سے نکاح کر سکتے ہیں. یہ میسج دینا مقصود تھا, اس لیے کہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کا پہلا نکاح پیارے نبی کے لے پالک جو تھے زید بن حارثہ ان سے ہوا تھا. زید بن حارثہ نے انہیں طلاق دی زینب رضی اللہ عنہ کو. طلاق دینے کے بعد اللہ کا حکم ہوا, اللہ کا حکم ہوا کہ اب زینب بنت جحش آج سے آپ کی بیوی ہیں. اور مقصد یہ تھا کہ عرب کے لوگ جو سمجھتے تھے کہ لے پالک کی بیوی بہو بن جاتی ہے اس سے نکاح ناجائز ہے, اس تصور پہ ضرب لگانا اور یہ میسج دینا کہ لے پالک حقیقی بیٹا نہیں لہٰذا اس کی بیوی حقیقی بہو نہیں بن سکتی, اگر لے پالک طلاق دیتا ہے یا اس کا انتقال ہو جاتا ہے اس کی بیوہ سے ہم شادی کر سکتے ہیں, یہ میسج دینا مقصد تھا, یہ مسئلہ بتانا مقصد تھا. تو زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے آپ کا جو نکاح ہوا وہ اس پس منظر ہے. تو حضرت آپ دیکھ رہے کہ بڑی حکیمانہ بڑی حکمتیں تھیں اور بڑے اعلیٰ مقاصد تھے, عظیم مقاصد تھے جن مقاصد کے پیش نظر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا. اور دیکھیے سب سے زیادہ زہر جو اگلا گیا ہے, سب سے زیادہ زہر اور خطرناک باتیں جو لکھی گئی ہیں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے نکاح کو لے کر. وہ کم سن تھی, کم عمر تھیں, سچ ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کم عمر تھیں, کم سن تھیں, اور کم سنی میں پیارے نبی سے ان کا نکاح ہوا. اور ہم آپ کو بتا دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں آپ کی ساری بیویاں بیوائیں تھیں اور ایک عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تھی جو کنواری تھی.
बाकी आपकी सारी बीवियां बेवाएं, एक आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह जो कुंवारी थी। सबसे ज्यादा जहर उगला गया है माई आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा के निकाह को लेकर, कम सिन लड़की से निकाह किया। देखिए हम आपको एक बात बता दें कि सबसे पहले कमसिन लड़की का तस्वूर, 9 साल की लड़की का तस्वूर आप हिंदुस्तान की 9 साल की लड़की पर कियास ना कीजिए। अरब का माहौल, अरब का मौसम, अरब की आबोहवा, अरब की फजा ऐसी है कि वहाँ बच्चे बहुत जल्द बड़े हो जाते हैं। जिस्मानी नशोनुमा उम्र के एतबार से 8-10 साल के रहेंगे, लेकिन जसामत को देखो तो यूँ लगेगा 17-18 साल के हैं। सबसे पहली बात तो ये, लेकिन जो असल बात यह है जो कहना चाहता हूँ, माई आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा कमसिन थी सही, लेकिन मेरे भाई ये बात आपको याद रहे कि अरब के समाज में, अरब की सोसाइटी में कम उम्र और कम सिन लड़कियों से निकाह करना कॉमन बात थी। उसको अरब की सोसाइटी, अरब के समाज में कभी कोई मायूब बात समझता ही नहीं था, कॉमन बात थी वो। जी हाँ, यहां जो है हिंदुस्तान में क्यों नहीं होता है, हिंदुस्तान में बेवा से निकाह करने को बड़ी ऐबदार बात समझते हैं, इसलिए यहां जो औरत एक मरतबे बेवा हो जाती है वो बेवा ही रहती है, बगैर शोहर के रहती है। अरब में सुभान अल्लाह वो कोई भी लड़की क्यों ना हो, कोई भी औरत क्यों ना हो, बेवा हुई इद्दत क्या खत्म हुई, 10 पैगाम आते हैं, आज भी वैसे ही चलता है अरब में। इसीलिए कमसिन लड़की बड़ी उम्र के लोगों से कमसिन लड़कियों का निकाह कराना, अरब के लोग इसको कभी मायूब नहीं समझते थे, वो उनकी सोसाइटी में कॉमन थी ये बात। लिहाजा ये बात इंतहाई गलत है कि हम हमारे समाज, हमारी सोसाइटी के तस्वर को रखकर दूसरे समाज और दूसरी सोसाइटी की एक रिवायत पे जो तनकीद करें, ये इंतहाई गलत बात है। मैं आप एक बार आप बताओ, सीरत की दुनिया में जितनी किताबें, सीरत की किसी भी किताब में बताओ, क्या कभी अबू जहल ने, अबू लहब ने, नजर बिन हारिस ने, वलीद बिन मुगीरा ने, जो प्यारे नबी के बड़े बड़े दुश्मन थे, उनमें से कभी किसी ने यह एतराज़ किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमसिन लड़के से शादी की? कहीं नहीं दिखा सकते। कभी अबू जहल को एतराज ना हुआ कि प्यारे नबी ने हजरत आयशा से निकाह किया? कभी अबू लहब को एतराज ना हुआ कि प्यारे नबी ने कमसिन लड़की से निकाह किया? नजर बिन हारिस को एतराज ना हुआ? वलीद बिन मुगीरा को एतराज ना हुआ? जबकि ये वो लोग थे जो प्यारे नबी पर एतराज करने का कोई रास्ता नहीं छोड़ते थे। उन्होंने नहीं कि क्यों, वो जानते थे कि उनकी सोसाइटी में कॉमन बात है। और आज मदीने की जिंदगी में हमने अपनी आंखों से देखा है, हमने अपनी आंखों से देखा है। मैं एक मुकाम पे तरावी पढ़ाने के लिए जाता था, लईस जी, वहां मैंने देखा है। आज भी अरब में ये चीज है, बड़ी उम्र के लोग कमसिन लड़कियों से निकाह करते हैं और यानी मायूबात नहीं समझी जाती है। ये सारे अरब में, माजी में भी और आज भी बात कॉमन है। तो लिहाजा उस हमारे समाज और हमारी सोसाइटी की रिवायतों और तस्वूरात को रखकर दूसरे समाज और दूसरे सोसाइटी की इस पर तनकीद नहीं कर सकते। और हजरात सबसे बड़ी बात क्या है जानते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाक और किरदार, बल्कि हम ये कह सकते हैं ये भी आपके कैरेक्टर का एक मौजिज़ा था। आज आप देखते हैं जिस शख्स के पास 2 या 3 या 4 बीवियाँ हैं, देखो उसकी ज़िंदगी में कितने टेंशन होते हैं। कितने लोग हैं 2 शादी करने के बाद जिंदगी में कभी दोनों बीवियों का आमना सामना नहीं हुआ, 2 बीवियां पूरी जिंदगी में कभी आमना सामना नहीं हुआ, और 3-4 शादियां करने के बाद जिंदगी इतनी उलझनों में गुजरती है, हमेशा सौकनों में झगड़ा, हमेशा कुर्बान जाइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार पर कि आपकी जौजियत में बैक वक्त जो जमा हुई 9 बीवियां जमा हुई, 9 बीवियां आपने अपनी जिंदगी में बैक वक्त रखा, और जो माहौल उम्मतुल मोमिनीन के दरमियान था, पाकीज़ा माहौल, अल्लाह अकबर, किस अपनाइयत के साथ, किस मोहब्बत के साथ, किस खुलूस के साथ सारी अजवाज मुतहरात आपस में मिलकर बैठा करती थी। प्यारे नबी ने कैसे उस माहौल को मेंटेन किया, और एक मिसाली शोहर होने की हैसियत से प्यारे नबी ने कैसा इंसाफ किया उनके दरमियान। आज बड़े से बड़ा इंसान, ताकतवर इंसान भी बीवियों के मसले में आकर 2 बीवियों के दरमियान जब आता है तो यूं लगो कि चक्की के 2 पार्ट के दरमियान आ गए और दिन ब दिन पिसता रहता है। लेकिन कुर्बान जाइए सलवातुल्लाहि व सलामु अलैहि, 9-9 बीवियों को रखकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत और तबलीग की इतनी अजीम जिम्मेदारी निभाई, ये कितना बड़ा अखलाक का मौजिजा है, किरदार का मौजिजा है, और आपके करीमाना अखलाक की दलील है आपके सब्र, आपका तहम्मुल, आपकी दूरंदेशी, आपकी फिरासत, आपकी बसीरत। वल्लाह उम्मतुल मोमिनीन से आपके जो ताल्लुकात थे वो अखलाक की बुनियाद पर थे, अखलाक की बुनियाद पर थे। यही वजह है कि प्यारे नबी अपनी पहली बीवी जो बेवा थी खदीजा रजी अल्लाह वान्हा, खदीजा रजी अल्लाह को प्यारे नबी ने इतना चाहा, जो उम्र में आपसे बड़ी और बूढ़ी थी,
उनके इंतकाल और उनकी वफात के बाद भी प्यारे नबी उनको इतना याद करते थे, इतना जिक्र खैर करते थे खदीजा रजी अल्लाह अन्हा का, कि हज़रत आयशा को कहना पड़ा कि मुझे किसी उम्मुल मोमिनीन पे उतना रश्क नहीं आया जितना रश्क के खदीजा रजी अल्लाह अन्हा पर आया, क्योंकि मैं हमेशा प्यारे नबी की जबानी उनकी तारीफ उनका जिक्र खैर ही सुना करती थी। तो प्यारे नबी एक बूढ़ी औरत जो उम्र में आपसे 15 साल बड़ी हैं, उनके इंतकाल के बाद उन्हें इतना याद कर रहे हैं, इतना याद कर रहे हैं कि माँ आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा को रश्क आ रहा है। तो सोचो कि आपने जो ताल्लुकात कायम किए अज़वाज मुतहरात से, वो अखलाक की बुनियाद पर, अखलाक की बुनियाद पर, अखलाक की बुनियाद पर। तो हजरात ये बहुत बड़ी बात है, एक ऐसा मौजू था जिसको जानना बहुत ज़रूरी है, जिसको छेड़े बगैर हम नहीं रह सकते थे, इसलिए कि जैसे कि हमने कहा आज हमारे नौजवान नेट पे बैठते हैं, जो कुछ लिखा गया पढ़ लेते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं और बहुत सारे शुभात पालने लगते हैं। मैं समझता हूं कि जो बातें आपके सामने इस मौजू के हवाले से बताई गई, आप इन बातों को रखकर आप किसी से भी आप बहस कर सकते हैं, कोई आपसे ये मौजू को छेड़े आप उसको इत्मीनान बख्श जवाब दे सकते हैं। आज अपनी गुफ्तगू को हम यहीं रोकते हैं, इंशाल्लाह कल हमारे आने वाले दर्स में हम इंशाअल्लाह वो जो हजर अस्वद की मुंतकली खाने काबा को जब मुनहदिम हो गया था और तो कुरैश के लोगों ने खाने काबा को जो तामीर किया और उस हवाले से हमारे नबी का जो किरदार रहा, फिर नबूवत 40 साल के होने के बाद प्यारे नबी पर के सर पर नबूवत का ताज कैसे रखा गया, पहली वही कैसे आई, पहली वही के बाद के हालात और सूरह मुद्दसर सूरह मुज़म्मिल जो नाजिल हुई उसमें क्या मैसेज दिया गया, और सबसे पहले इस्लाम की तबलीग का आगाज़ कैसे हुआ, सबसे पहले इस्लाम लाने वाले कौन रहे और इससे हमें क्या मैसेज मिलता है, ये सारी बातें हम इंशाल्लाह कल अपने आने वाले दर्स में सुनेंगे। आज इसी पर इक्तफा करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन सीरत रसूल का जो हकीकी मैसेज है, पैगाम है, हम सबको अपनी अमल ज़िंदगी में उन तालीमात को नाफिज़ करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाआखिरु दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।